हाय फ्रेंड्स, समी ऑटोमोबाइल में आपका स्वागत है। ये टोयोटा की इनोवा कार है डीजल, और इसमें क्या प्रॉब्लम हो रहा है। ये गाड़ी स्टार्ट करने के बाद मिसिंग होता है गाड़ी, और इंजन वाइब्रेशन होता है बहुत ज़्यादा, और गाड़ी पिकअप भी कम हो जाता है, पिकअप लो हो जाता है गाड़ी का। तो अभी इसको स्कैन करके चेक करेंगे क्या फॉल्ट आ रहा है इसमें। तो अभी ये देखते हैं, स्विच ऑन है इसका, एक बार स्विच ऑफ करता हूँ। पहले गाड़ी को स्टार्ट करके दिखाता हूँ मैं। ये गाड़ी को स्टार्ट किया मैंने। स्टार्ट होने के बाद देख सकते हैं इंजन वाइब्रेशन हो रहा है, आरपीएम थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, और इसका चेक इंजन लाइट भी आ जा रहा है स्टार्ट करने के बाद। तो चेक इंजन लाइट आ रहा है, तो पहले इसको स्कैन करना पड़ेगा इसमें क्या फॉल्ट आ रहा है गाड़ी में। तो स्कैनर लगाते हैं पहले। स्कैनर लगा के गाड़ी को स्कैन करते हैं। अभी गाड़ी को बंद कर देंगे, गाड़ी को बंद करके स्विच ऑन कर देंगे। तो स्कैनर लगा दिया है इधर, ये स्कैनर लगता है यहाँ पे। तो अभी इसको स्कैन करेंगे। तो अभी इसको स्कैनिंग करेंगे। स्कैनिंग हो रहा है गाड़ी। तो अभी 16 पिन में जाएंगे और लोडिंग हो रहा है। 16, 25 हो गया। तो इनोवा सेलेक्ट करेंगे। 2009 से 2007, 2010 का मॉडल है ये। ओके किया। तो इंजन रीड करेंगे इसका पहले। ओके, हो रहा है। रीड फॉल्ट कोड। तो इसमें क्या फॉल्ट कोड आ रहा है, इंजेक्टर सर्किट ओपन का फॉल्ट कोड आ रहा है इसमें। करंट हिस्ट्री पेंडिंग, इंजेक्टर सर्किट ओपन का फॉल्ट कोड आ रहा है, जिसकी वजह से इसमें चेक इंजन लाइट आ जा रहा है, और लाइट आने के बाद वो गाड़ी वाइब्रेशन हो रहा है, इंजन पिकअप नहीं ले पा रहा है। और गाड़ी में फिटिंग कर दिया इसको। अभी इसका सॉकेट लगा रहे हैं और गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। लग गया सॉकेट। तो अभी गाड़ी को स्टार्ट करता हूँ मैं। अभी गाड़ी को स्टार्ट कर रहे हैं। दूसरा मॉड्यूल लगा दिया उसमें। हाँ, स्टार्ट करो। तो अभी देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट हो गई है, और नॉर्मल है गाड़ी, रेसिंग नहीं कर रही है। अंदर जाके चेक करेंगे चेक लाइट आ रहा है क्या। कोई लाइट नहीं। तो अभी देख सकते हैं इसमें लाइट भी कोई नहीं आ रहा है, चेक इंजन लाइट। पहले लाइट आ रहा था, अभी कोई लाइट नहीं आ रहा है। इसका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका है। अगर आपकी गाड़ी में भी ऐसा कोई फॉल्ट आता है तो आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इसको लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, देख सकते हैं गाड़ी का निकाल दिया। अभी वो दूसरा फिटिंग कर रहे हैं। अभी दूसरा फिटिंग करके गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो देख सकते हैं इसका इंजेक्टर का मॉड्यूल खोलने जा रहे हैं। तो ये गाड़ी का इंजेक्टर का मॉड्यूल लगा हुआ है, और ये दूसरा मॉड्यूल है। तो ये मॉड्यूल लगा करके गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। सेकेंड हैंड है ये, दूसरी गाड़ी का। तो ये मॉड्यूल लगा करके गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। स्टार्ट करके चेक करेंगे इसको। तो अभी लगाएंगे इसका मॉड्यूल।